अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं मुनीब ऑटोस। आज हम आपको बताएंगे आप अपनी बाइक की हेड की सेटिंग कैसे करेंगे। आज हम आपको पूरी सेटिंग करके बताएंगे कि आप अपनी बाइक की सेटिंग कैसे कर सकते हैं। आप अपनी बाइक खुद भी बना सकते हैं। अगर आपकी बाइक के वाल का मसला है, किसी सील का मसला है, आज हम पूरी सेटिंग आपको बताएंगे कि आप अपनी बाइक की सेट कैसे करेंगे। आज हम आपको कार्टर की सेटिंग करना बताएंगे। आप अपनी बाइक की वाल की कार्टर कैसे पाएंगे। उम्मीद है हमारी वीडियो आपको पसंद आएगी। वक्त ज़ाया किए बगैर चलते हैं वीडियो की तरफ।